हमें जिन बातों का ध्यान रखना चाहिए नो साउंड के लिए वो है, अब हम चर्चा करेंगे इस आईसी के वोल्टेज की जो कि नहीं आ रही थी। आज हम बनाने जा रहे हैं पायनियर का डीवीडी होम थिएटर सिस्टम, जिसका मॉडल नंबर आप देख सकते हैं XV-DV161। ये पीस जिन हमारे मित्र का है उनका कहना है कि सीडी वर्किंग गुड है, नो साउंड में है। हमने इसे चेक किया है, सीडी वर्किंग है और नो साउंड फॉल्ट में है। और इसके लिए हमें किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, इसकी कंडीशन तो काफ़ी ख़राब है। सबसे पहला काम जो हम करेंगे, इसको क्लीन करेंगे, वॉश करेंगे। चलिए पहले इसको हम वॉश करते हैं, उसके बाद देखते हैं क्या दिक्कत है इसमें। नो साउंड के लिए दिक्कत तो खैर हमें पता ही है, नो साउंड के लिए हमें किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। जितना संभव हो सका उतना हमने इसको क्लीन किया है। अब हम इसके कुछ वोल्टेजेस चेक करेंगे। इसको हमने ऑन कर रखा है, सीडी वर्किंग में है। अब जो है ये नो साउंड में है, जैसा कि हमारे मित्र की शिकायत है। तो चलिए हम वोल्टेजेस वगैरह चेक करते हैं। कुछ नो साउंड फॉल्ट के लिए हमें किन वोल्टेज का ध्यान रखना चाहिए। हमें जिन बातों का ध्यान रखना चाहिए नो साउंड के लिए वो है, सबसे पहले AIC की TS5508 सप्लाई पॉइंट पिन नंबर 9। दूसरा है 15, उसके ऊपर है म्यूट। और यहाँ पर हम आएंगे तो ये S डाटा 1 2 3 4 S क्लॉक LRC के। यहाँ पर है पिन नंबर 9। दूसरा हमने कहा था पिन नंबर 15। उसके बाद हमने कहा था म्यूट। उसके बाद आते हैं हम यहाँ पर, जो कि S डाटा 1 2 3 4। ये है अपना S क्लॉक। और ये पिन जो है LRCL के।
ये तो हो गई इतनी बातें, ये महत्वपूर्ण है, आनी चाहिए। आगे हम बढ़ते हैं इसके। यहाँ पर जो है ये जितना भी आप देख रहे हो 40 से लेकर के 47 तक PWM, ये सारे आउट जो कि आउटपुट सेक्शन की तरफ जाते हैं, वहाँ पर भी आनी चाहिए सप्लाई ड्राइव के लिए, वो नहीं आ रही है। ये यहाँ पर सभी पे सप्लाई आनी चाहिए। इस आईसी को हम अभी रिप्लेस करेंगे, चेंज करेंगे, उसके बाद आगे हम आपको बताते हैं। दोनों यहाँ मौजूद हैं, दोनों ही शिक्षा पे अभी आ रही हैं, किचन में हैं। शिक्षा पे आपकी पूरी टीम पिछले कई सालों से। नमस्कार। अभी कुछ दिन पहले ही मुझे कि आप लोगों का यहाँ शिविर होने वाला है और आप सब इसके फ्रंट के स्विचेस में दिक्कत है, इसे भी हम रिप्लेस करेंगे। अब हम चर्चा करेंगे इस आईसी के वोल्टेज की, जो कि नहीं आ रही थी। यहाँ पर जितने भी सेक्शन है ये ड्राइव के लिए इस्तेमाल किया गया है। यहाँ पर 1.5 आनी ही चाहिए, और साथ ही साथ ये जो स्पीकर आउट का पॉइंट है यहाँ पर 12 वोल्ट, और ये जो है सप्लाई इनपुट का हाफ एन वोल्टेज आना चाहिए सभी पिनों पर। अब हम बात करेंगे कि ये आईसी की पिन्स आप देखिए, कालेपन है, जंग लगा हुआ है। हमने तो नए पैकेट में से निकाले हैं, और ये उसकी पुरानी आईसी है। तो ऐसा क्यों? आज से 8 साल 10 साल पहले होम थिएटर एम्पलीफायर का काफ़ी ट्रेंड था, और उस ज़माने में मैंने इसके काफ़ी सारे पार्ट्स एडवांस में मंगा कर रखे हुए थे। ये उस समय का है पार्ट्स। इसके आउटपुट भी अभी भी मेरे पास स्टॉक में अवेलेबल है, और यही कारण है कि मैंने इसको नो साउंड फॉल्ट के लिए लिया है।
जिन हमारे मित्र का है उनसे कहा कि आप दीजिए, मैं बना कर दूंगा, क्योंकि मेरे पास इसके सभी पार्ट्स अवेलेबल है आज भी, उस ज़माने के ख़रीदे हुए हैं। इसलिए इसकी जो पिंस है पैकेट में होने के बावजूद भी कालेपन दिख रहा है। चलिए अब हम इसको फिट करेंगे। फ्रंट के स्विचेस उल्टे पुल्टे काम कर रहे हैं, ज़रा उसको हम चेंज करेंगे। पूरी तरीके से फिट कर दिया है, रेडी फॉर डिलीवरी। जिन हमारे मित्र का है वो ले जा सकते हैं।